एक दिन बाल गोपाल जी हमसे बोलने लग गए कि मम्मा हम तो अब बड़े हो गए हैं। ठीक है, बड़े तो हो गए हो, तो हमें ना अब गैया बछड़ा चाहिए। ठीक है, हम गैया बछड़ा ला देते हैं, तो आप मधु बन जाएंगे गैया चराने। मधु बन जाओगे, अकेले जाओगे? ना ना ना, आप ना साथ में बाल गणेशा को भी ले जाओ। एहसास का तो रिश्ता है भगवान पे भक्त का।